बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। अगर कोई शख्स फेफड़ों के मसाइल, सोजिश की बीमारियों, स्पाज़्मेटिक खांसी, रात वाली यानी नींद के दौरान की खांसी, तबदिक, दमा, सांस की किल्लत, इसहाल और दर्द शकीका, गले में दर्द, मसाना और सांस की नाली में जलन और सोजिश में मुब्तला है, मसाने में दबाव और भारीपन महसूस करे और पेशाब मुसलसल कतरा कतरे की सूरत में आता रहे, तो ऐसी सूरत में प्लांट किंगडम की दवा मोलिन यानी वर्बासिकम क्यू के 20 कतरे दिन में 3 बार आधे कप से कम नीम गर्म पानी में लेना हरगिज़ न भूलें। कुछ अरसे इस्तेमाल करने से इंशाअल्लाह ताला मुकम्मल आराम आ जाएगा। अपना ख्याल कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।